નમસ્તે બાળકો, કેમ છો તમે બધા? મજામાં ને? જુઓ, સમય કેટલો જલ્દીથી પસાર થાય છે. હજી તો આપણે હમણાં જ ભણવાનું શરૂ કર્યું હતું અને ત્યાં તો પ્રથમ સત્રની પરીક્ષાનો સમય પણ આવી ગયો. હા, દર વર્ષની જેમ આપણે શાળામાં ભણ્યા નથી, પરંતુ આપણે આ વર્ષે ઘણું બધું નવું શીખ્યું. આપણે જાણ્યું કે મોબાઈલનો ઉપયોગ માત્ર ગેમ રમવા માટે જ નથી થતો, પરંતુ શીખવા માટે પણ થાય છે. બાળકો, આવી દુર્ઘટના, મહામારી, આવું બધું તો જીવનમાં થતું જ રહેવાનું, પરંતુ આપણે થાકી હિંમત હારી બેસી જવું ના જોઈએ. તેમાં પણ કંઈક ને કંઈક નવું શીખવાનો પ્રયત્ન કરવો જોઈએ. તો આ વર્ષે પણ તમને ભણવાની મજા આવી જશે એવી હું આશા રાખું છું. આજે આપણે મોડેલ પેપરનું સોલ્યુશન જોવાના છીએ, એટલે તમે પેપરને વધારે સારી રીતે લખી શકો. પરંતુ એ પહેલાં પુરવણીમાં કઈ રીતે લખવું તે આપણે જોઈ લઈએ. હું જાણું છું કે તમે બધાએ ઘણા બધા પેપર પુરવણીની અંદર લખી લીધા છે, પરંતુ ઘણી બધી એવી બાબતો હોય છે કે જે આપણે પુરવણીમાં પેપર લખતા પહેલાં ધ્યાનમાં રાખવી જોઈએ. તો આપણે આજે તેની ચર્ચા કરીશું. પેપર લખવાની શરૂઆત કર્યા પહેલાં જ પુરવણીનું જે ફ્રન્ટ પેજ એટલે કે આગળનું પેજ હોય છે તેના પર જે વિગત આપેલી હોય છે તેને આપણે સારા અક્ષરે ભરવી જોઈએ. અહીં તમે આપણી સ્કૂલની પુરવણીનું આગળનું પેજ જોઈ શકો છો. જરૂરી નથી કે જે તમે બહારથી પુરવણી લાવો છો તેમાં પણ આ જ રીતે લખેલું હોય. પુરવણી ગમે તે હોય, પરંતુ જો તમે પેપર લખો છો તો તેમાં આગળની વિગત સારા અક્ષરે ભરવી ખૂબ જ જરૂરી છે. સૌથી પહેલાં તો તમારું નામ, પછી ધોરણ, વર્ગ, જે વિષયનું પેપર હોય તે વિષય, તારીખ અને રોલ નંબર. આટલી વિગતો પુરવણીના આગળના પાના પર સારા અક્ષરે લખેલી હોવી જ જોઈએ. તો બાળકો, હવે જ્યારે તમે પેપર લખો ત્યારે આટલી વિગતો એટલે કે નામ, ધોરણ, વર્ગ, વિષય, તારીખ અને તમારું રોલ નંબર આ લખવાનું ભૂલશો નહીં. એના સિવાય જ્યારે આપણે પેપર લખવાની શરૂઆત કરીએ છીએ તો નામ લખેલું છે એની પાછળનું પેજ એટલે કે પહેલું ડાબી બાજુનું પેજ હોય છે તેના પર લખવું ના જોઈએ અને નવા પેજથી લખવાની શરૂઆત કરવી જોઈએ. નવો પ્રશ્ન હંમેશા નવા પાના પરથી જ લખવો જોઈએ. જરૂરી હોય તો સૂચના લખવી, અને જો તમે સૂચના ના લખતા હોય અથવા તો પ્રશ્ન ના લખતા હોય તો પ્રશ્નનો નંબર મોટા અક્ષરે લખવો ખૂબ જ જરૂરી છે. તો બાળકો, આવી અમુક નાની નાની બાબતો ધ્યાનમાં રાખીને સારા અક્ષરે પેપર લખજો. ચાલો હવે આપણે પેપરનું સોલ્યુશન જોઈએ. લગભગ બધા જ બાળકોનો એક પ્રશ્ન હોય છે કે અધ્યયન નિષ્પતિ એટલે શું? પહેલાં તો આવું કંઈ નહોતું આવતું, હવે કેમ આવે છે? તેને પેપરમાં લખવાનું કે નહીં લખવાનું? અધ્યયન નિષ્પતિ એટલે લર્નિંગ આઉટકમ, એટલે કે તમે જે પ્રશ્ન ભણવાના છો, લખવાના છો, તે પ્રશ્નમાંથી તમને શું શીખવા મળશે તેના વિશે વાત કરેલી હોય છે. તે માત્ર આપણે વાંચવા અને સમજવા માટે જ હોય છે, તેને પેપરમાં લખવાની જરૂર નથી. પ્રશ્ન એક અ MCQ, યાનિ કે ઉચિત વિકલ્પ ચુનકર જવાબ લિખીએ. પ્રશ્ન એક, બચ્ચે બગીચે મેં કિસકે પીછે દોડ રહે હૈ, જિસકે વિકલ્પ હૈ ચિડિયા, મોર, તિતલિયા યા મુર્ગા. જવાબ આયેગા સી, તિતલિયા. ઇસકો કૈસે લિખના હૈ વો હમ બાદ મેં દેખતે હૈ, અભી હમ જવાબ દેખ લેતે હૈ. દૂસરા, કિસ સાધન કો પહિયે નહીં હોતે હૈ, જિસકે ઓપ્શન હૈ હેલિકોપ્ટર, જહાજ, વિમાન ઓર તાંગા. પહિયે કિસકે નહીં હોતે હૈ? બી, જહાજ. તીસરા, મૂર્ખ શબ્દ કા વિરુદ્ધાર્થી શબ્દ લિખીએ, જિસકે ઓપ્શન હૈ ચંચલ, અજ્ઞાની, જ્ઞાની યા હિંસક. યહાં પર વિરુદ્ધાર્થી શબ્દ કહા હૈ, ઇસીલિયે મૂર્ખ કા વિરુદ્ધાર્થી હોગા જ્ઞાની. ચોથા, રામ ને ભરત કો
क्या दिया? ए खड़ाव, बी माला, सी बाण या फिर सिंहासन। क्या दिया था? ए खड़ाव। पांचवा, गीता ने किसे पत्थर बताया? कछुए को, गाय को, हाथी को या फिर लकड़ी को? गीता ने कछुए को पत्थर बताया था। चलिए अब देखते हैं कि अगर विकल्प आए तो उसे कैसे लिखते हैं। सौथी पहला तो आपणे जे सूचना लखीए छीए अथवा तो नथी लगता, परंतु तेनो प्रश्ननो जे नंबर छे ते मोटा अक्षरे लखी अने तेना पर बॉक्स बनावी लेवू जोईए, तेनाथी ते सरळताथी जोई शकाशे। तो पछी सूचना ना लखी होय तो पण कंई वांधो आवशे नहीं। सवाल लखवो पण जरूरी नथी, कारण के बनी सके के परीक्षामां टाइम घटे, तो पछी नंबर व्यवस्थित रीते मारवा खूब ज जरूरी छे। अहीं तमे जोई शको छो, एक नंबर पछी एक लाइन छोड़ी ले छे, बीजा नंबर पछी लाइन, एटले के जो आपणे एक पछी एक लाइन छोड़ीए छीए तो ते खूब ज व्यवस्थित देखाय छे अने सारुं पण लागे छे। त्यार पछी वात करीए तो ज्यारे जवाब लखे छे त्यारे अमुक बाळको मात्र ए बी सी डी एवुं ज लखी नाखे छे अने अमुक बाळको मात्र जवाब ज लखे छे। तो सौथी व्यवस्थित रीते लखवू होय तो तमे जोई शको छो के जे ऑप्शन आपेलो होय ए बी सी डी ए पण लखवो जोईए अने बाजूमां तेनो जवाब पण लखवो जोईए। बीजू एक ध्यान राखवू खूब ज जरूरी छे के पेपर हिंदीनुं छे अने जो पेपर हिंदीनुं होय तो ते हमेशा ऊपरनी लाइन पर ज लखाशे अने तेना पर पण एक लीटी करवामां आवे छे। घणा बधा बाळको उतावळमां मात्र हिंदी लखे छे पण तेनी ऊपर लाइन करता नथी, तो आ वात खास ध्यानमां राखजो के हिंदीना पेपरमां ऊपरनी लाइन पर लखवानुं छे अने तेना ऊपर लाइन पण करवानी छे। प्रश्न एक बी, कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए जिसके मार्क्स है 2, जिसमें पहला है खाली जगह सब बच्चे हैं, जिसके ऑप्शन 2 है मैं और हम। क्या आएगा? मैं सब बच्चे है आएगा या फिर हम सब बच्चे है आएगा? हम सब बच्चे है। दूसरा, खाली जगह किताबों में से आपकी किताब कौन सी है, जिसके ऑप्शन है ये या फिर इन। इन किताबों में से आपकी किताब कौन सी है, ये विकल्प सही है। तो चलिए देखते हैं कैसे लिखते हैं। देखिए इस प्रकार सूचना का नंबर अच्छे से लिखकर बाद में एक लाइन छोड़कर ही जवाब लिखना चाहिए ताकि वह अच्छे से दिखे। प्रश्न एक सी, नीचे दिए गए चित्र के आधार पर 5 वाक्य लिखिए। जब भी ऐसा प्रश्न आए जिसमें चित्र में से देखकर लिखना होता है तो हमें 2 मिनट के लिए चित्र को अच्छे से देख लेना चाहिए, उसके बाद ही हमें लिखने की शुरुआत करनी चाहिए। देखिए किसका चित्र है ये? यह चित्र दीपावली यानी कि दिवाली का है। तो देखिए इसमें से कितने सारे वाक्य हम लिख सकते हैं, जैसे कि यह दीपावली का चित्र है, चित्र में रात्रि का समय दिखाई दे रहा है, दीपावली होने की वजह से सब जगह सुंदर सजावट की गई है, दिए भी जलाए गए हैं, एक लड़की रंगोली बना रही है, एक लड़का फटाके जला रहा है, उसके पापा फुलझड़ी जला रहे हैं और बहुत ही सुंदर आकाश में अलग अलग फटाके जल रहे हैं। वैसे तो हम बहुत सारे वाक्य इसमें से लिख सकते हैं। चित्र में कुआं भी दिखाई दे रहा है जिससे हम कह सकते हैं यह चित्र गांव का है। इस प्रकार बहुत सारे वाक्य बनते हैं, लेकिन हमें हमेशा मार्क्स को ध्यान में रखते हुए जवाब को लिखना है। यहाँ पर 5 वाक्य लिखने के लिए बोला है और 3 मार्क्स का प्रश्न है, तो हमें 5 लाइन या फिर 1 लाइन ज़्यादा यानी कि 6 लाइन लिखनी चाहिए
उससे ज्यादा 7-8 लाइन लिखने की जरूरत नहीं है। प्रश्न 2A, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर 1-2 वाक्य में लिखिए जिसके 4 मार्क्स है। पहला प्रश्न, चिड़ियाघर की सैर के लिए कौन कौन आए थे? हम सब जानते हैं दादाजी और गीता आए थे, परंतु यहाँ पर 1-2 वाक्य में कहा है, शब्दों में कहा नहीं है। तो देखिए हम इस प्रकार से लिखेंगे, सबसे पहले तो अच्छे से सूचना का क्रम लिख लेंगे, बाद में एक लाइन छोड़कर पूरे वाक्य में जवाब लिखेंगे, जैसे कि चिड़ियाघर की सैर के लिए गीता और दादाजी गए थे। दूसरा प्रश्न, किन्हीं 4 पक्षियों के नाम लिखिए, तो जिसमें आप लिख सकते हैं 4 पक्षियों के नाम, चिड़िया, तोता, कौवा, शुतुरमुर्ग, मोर, इनमें से कोई भी आप 4 पक्षी और अपनी आप से भी आप 4 पक्षियों के नाम लिख सकते हैं। तीसरा प्रश्न, माँ ने गेहूं का ध्यान रखने के लिए किसे कहा? जवाब, माँ ने गेहूं का ध्यान रखने के लिए अपने बेटे को कहा। डायरेक्ट अपने बेटे को कहा ऐसे लिखना नहीं है, पूरे वाक्य में इसका जवाब लिखना है। चौथा प्रश्न, रसोई घर में दादी माँ क्या कर रही है? जवाब आएगा, रसोई घर में दादी माँ किताब पढ़ रही है। आगे प्रश्न 2B, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर 3-4 वाक्य में लिखिए जिसके मार्क्स है 6। तो बच्चों अब आपको पता चल गया होगा कि सवाल के जवाब कैसे लिखने हैं। देखिए पहला सवाल, चिड़ियाघर में जाकर हमें क्या क्या नहीं करना चाहिए, याद है ना, हमने पढ़ा है चिड़ियाघर में जाकर हमें प्राणी और पक्षी को अपना खाना देना चाहिए नहीं, वहाँ पर कचरा करना चाहिए नहीं, और बिना मतलब के ज़्यादा शोर मचाकर प्राणी या पक्षी को डराना चाहिए नहीं, और भी आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं। दूसरा, भरत को आते हुए देख लक्ष्मण को क्यों शंका हुई और उसने क्या किया? जवाब, भरत को आते हुए देख लक्ष्मण को शंका हुई क्योंकि भरत के साथ बहुत से लोग भी आ रहे थे और उसने अपने भैया राम को सावधान हो जाने के लिए कहा क्योंकि उसे लगा कि शायद वे लोग लड़ने आ रहे हैं। तीसरा, ऐसे कार्य बताओ जो तुम देश सेवा के लिए करना चाहते हो या फिर करते हो। तो इसमें आप अपने हिसाब से जवाब लिखिएगा, जैसे कि मैं देश सेवा के लिए डॉक्टर बनना चाहता हूँ और लोगों की सेवा करना चाहता हूँ, या फिर मैं सफाई कामदारों की बहुत ही इज्जत करता हूँ और उनको ज़रूरत पड़ने पर मदद भी करता हूँ और यहाँ वहाँ कचरा फेंकता नहीं हूँ। इस प्रकार आप अपने हिसाब से इसका जवाब लिखिएगा। प्रश्न 4, 2 पहियों वाले, 3 पहियों वाले, 4 पहियों वाले और 4 से अधिक पहियों वाले यातायात के साधन के 2-2 नाम लिखिए। इसमें आप अच्छे से कोष्टक बना सकते हैं और ऊपर 2 पहियों वाले, 3 पहियों वाले, 4 पहियों वाले और 4 से अधिक पहियों वाले ऐसे लिखकर कोष्टक में नीचे जवाब लिख सकते हैं। प्रश्न 3A, निम्नलिखित समानार्थी शब्दों के अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए जिसमें 2 है, एक है मंजिल और दूसरा है दोस्त, जिसमें मंजिल का समानार्थी होगा लक्ष्य या ध्येय और दोस्त का समानार्थी है मित्र या सखा। तो देखिए आप इस प्रकार अच्छे से लिख सकते हैं, पहले तो मंजिल का समानार्थी शब्द और नीचे एक लाइन छोड़कर वाक्य, जिसमें आपको 2 अलग अलग वाक्य बनाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि पहला वाक्य है, हमें मंजिल पर पहुंचकर ही दम लेना चाहिए, वही वाक्य में अब हमें लक्ष्य पर पहुंचकर ही दम लेना चाहिए। इस प्रकार आप दूसरा भी लिख लीजिएगा। प्रश्न 3B,
निम्नलिखित विरुद्धार्थी शब्दों के अर्थ लिखकर वाक्यों में प्रयोग कीजिए, जिसमें पहला है धरती और दूसरा है जन्म। धरती का विरुद्धार्थी होगा आकाश और जन्म का विरुद्धार्थी होगा मरण या फिर मृत्यु। यहाँ पर एक बात ध्यान रखनी है, यहाँ विरुद्धार्थी शब्द है इसलिए यहाँ पर क्रॉस की निशानी आएगी। पहले समानार्थी शब्द थे जिसमें सिर्फ लाइन आती है, तो पहले विरुद्धार्थी शब्द लिखने के बाद उसके वाक्य बनाने हैं, वहाँ पर लाइन छोड़नी है। जैसे कि धरती हमारी माता है, आकाश का रंग नीला है, तो इस प्रकार आप जन्म और मरण का भी वाक्य बनाइए। रहा बच्चों, वाक्य बनाने के लिए आपको रट्टा मारने की आवश्यकता नहीं है, आप अपने हिसाब से आपके दिमाग में जो भी वह शब्द को लेकर वाक्य बनता है वह आप लिख सकते हैं। प्रश्न 3C, निम्नलिखित अंकों को शब्दों में लिखिए। देखिए यहाँ पर अंक और शब्द दोनों में लिखा है, पहला अंक है 27 और दूसरा अंक है 43। जरूरी नहीं है कि यह ही पूछे, 1 से 50 तक की गिनती हमने जो की है उसमें से कोई भी अंक आ सकते हैं, तो आपको 50 तक लिखने की प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद है 3D, निम्नलिखित शब्दों का उपयोग करके वाक्य बनाइए, जिसमें पहला है कमल और दूसरा है सैनिक, तो आप अपने हिसाब से वाक्य बना सकते हैं। जैसे कि कमल हमारा राष्ट्रीय फूल है, सैनिक देश की रक्षा करते हैं। इसमें भी आपको वाक्य को रटने की आवश्यकता नहीं है, आप अपने हिसाब से भी वाक्य लिख सकते हैं। प्रश्न 3E, निम्नलिखित वाक्यों का मातृभाषा में अनुवाद कीजिए, जिसमें पहला वाक्य है मुझे चित्र बनाना बहुत पसंद है और दूसरा है हॉकी हमारा राष्ट्रीय खेल है। जो आ प्रश्नमां घणा बधा बाळको गमे तेम वाक्यो लखी नाखे छे, एटले के मने चित्र बनावू गमे छे, हॉकी राष्ट्रीय रमत छे, परंतु आपणे एक एक शब्दनुं गुजराती करवू जोईए अने पछी ज वाक्य लखवू जोईए। जेम के मुझे एटले के मने, चित्र चित्र, बनाना बनाववू, बहुत खूब ज, पसंद गमे है छे, तो आवी रीते वाक्य थई जशे, मने चित्र बनाववू खूब ज गमे छे। बीजू, हॉकी हमारा राष्ट्रीय खेल है, हॉकी तो हॉकी, हमारा मतलब आपणू, राष्ट्रीय एटले के राष्ट्रीय, खेल रमत है छे, तो आवी रीते वाक्य थई जशे, हॉकी आपणी राष्ट्रीय रमत छे। बाळको, हजी बीजी ध्यानमां लेवा જેવી વાત છે કે જ્યારે પૂર્ણવિરામ કરો છો તો ગુજરાતી હોય તો ટપકું અને હિન્દી હોય તો તેને લીટી કરવામાં આવે છે। ઘણા બધા બાળકો હિન્દીમાં પણ પૂર્ણવિરામ કરી નાખે છે અને જ્યારે ગુજરાતીનું વાક્ય લખે છે ત્યારે ભૂલમાં તેની ઉપર પણ લાઈન કરી દે છે। તો આવી થોડી નાની નાની બાબતોને ધ્યાનમાં રાખવી જરૂરી છે। તમારે પ્રશ્ન લખવાની જરૂર નથી, ડાયરેક્ટ જ ગુજરાતીનું વાક્ય લખી શકો છો, પરંતુ તેના ઉપર લાઈન ન થાય, પૂર્ણવિરામમાં માત્ર ટપકું થાય અને એક એક શબ્દનું ગુજરાતી થાય એ ધ્યાનમાં રાખવું જોઈએ। પ્રશ્ન 4, અ निम्नलिखित रूपरेखा के आधार पर कहानी लिखकर उसे योग्य सीख और शीर्षक दीजिए, जिसके मार्क्स है 5। यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि यहाँ पर जो कहानी ली गई है वो ही कहानी परीक्षा में आए ऐसा ज़रूरी नहीं है। यह कहानी को देखकर आपको कैसे लिखना है वही सीखना चाहिए और लिखने की प्रैक्टिस करनी है। बाकी इसकी जगह पे कोई भी कहानी आए तो आप अपने हिसाब से लिखना। चलिए देखते हैं इसको कैसे लिखेंगे। जब आप कहानी लिखने की शुरुआत करें
उससे पहले सारे जो रूपरेखाएं दी गई है वो सब आपको पहले पढ़ लेना चाहिए और उसके बारे में सोच लेना चाहिए, मन में वाक्य भी बना लेने चाहिए, शीर्षक और सीख भी पहले ही सोच के रखनी चाहिए और उसके बाद ही आपको लिखना है। जैसे कि यहाँ पर दिया गया है, जंगल में एक शेर है, शेर का जंगल के जानवर को मारकर खा जाना, जानवर की परेशानी, बुद्धिमान खरगोश की योजना, शेर को कुएं के पास ले जाना, अपनी परछाई को देखकर शेर का कुएं में कूदना, जानवरों की खुशी। तो आप ये सब पढ़कर समझ ही गए हैं कि यह शेर और खरगोश की कहानी है। तो आप इसका शीर्षक लिख सकते हैं, शेर और खरगोश। उसके बाद एक एक वाक्य को लिखकर आपको अच्छे से समझकर वाक्य बनाना है। जैसे कि पहला है, जंगल में एक शेर। तो आपको लिखना है, एक बड़ा सा जंगल था, उसमें एक शेर रह रहा था। दूसरा वाक्य है, शेर का जंगल के जानवरों को मारकर खा जाना। लिख सकते हैं कि वह शेर जंगल के मासूम और भोले भाले जानवरों को मारकर खा जाता था। उसके बाद जानवर बहुत ही परेशान हो गए, उसने योजना बनाई और एक बुद्धिमान खरगोश को यह सारी बात बताई। बुद्धिमान खरगोश ने एक योजना की, शेर को कुएं के पास ले जाना, यानी कि वह बुद्धिमान खरगोश शेर के पास जाता है और उसे कुएं के पास ले जाता है। अपनी खुद की ही परछाई शेर को कुएं में दिखाता है और कहता है कि वह देखो, वह तुम्हारे जैसा शेर है। वह शेर समझदार नहीं था, इसलिए वह समझा नहीं कि वह तो परछाई है। शेर कुएं में अपने जैसे शेर को देखकर कुएं में कूद पड़ा, इससे जानवर खुशी से नाच पड़े। इस प्रकार आप एक एक वाक्य को देखकर उसमें से वाक्य बनाकर वार्ता यानी कि कहानी लिख सकते हैं। इसमें से आपको क्या सीख मिली है वह भी आपको नीचे लिखना है। प्रश्न 4B, निम्नलिखित हिंदी एक विषय पर निबंध लेखन कीजिए जिसके मार्क्स है 5। यहाँ पर आपको 2 निबंध दिए गए हैं। पहला है मेरा प्रिय मित्र और दूसरा है मेरा देश। यहाँ पर कहा है किन्हीं एक, यानी कि आपको इन दोनों में से सिर्फ एक को चुनना है और इसके बारे में वाक्य लिखने हैं। 5 मार्क्स का प्रश्न है, तो आप 7 से 8 वाक्य लिख सकते हैं और ज़रूरी नहीं है कि यह 2 निबंध में से ही परीक्षा में पूछे। आपको निबंध लेखन की तैयारी करनी है। तो बच्चों, आप इस प्रकार थोड़ी बहुत सूचनाओं को अगर ध्यान में रखें तो हिंदी का पेपर अच्छे से लिख सकते हैं। जैसे कि जब आप हिंदी का पेपर लिख रहे हैं तो उसको ऊपर की लाइन में ही लिखना है और उसके ऊपर लाइन बनानी है। हिंदी में पूर्णविराम डॉट यानी कि टपका नहीं होता है, उसमें सीधी लाइन होती है। अब आप पेपर लिखने की प्रैक्टिस कीजिए और परीक्षा के लिए बेस्ट ऑफ लक। बाय बाय।